हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। टुडे वी विल बी डिस्कस अबाउट प्रेसिपिटेशन। तो देखिए, प्रेसिपिटेशन क्या होती है, यानी इन दी साइंस precipitation is the process behind the condensation of water vapor in the atmosphere that falls down under the influence of gravity, such as rain and snow. अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ प्रेसिपिटेशन। तो प्रेसिपिटेशन प्लेज अ मेजर पार्ट इन वाटर साइकिल एज इट इज वन which brings in the deposit of fresh water on the planet. It can be divided into three categories depending upon the form, such as water, ice, or water freeze from comes in object with the surface. अब देखिए, when size of droplets is less than 0.5 mm, it is called drizzle, and size of droplets more than 0.5, it is called rain. अब बात करते हैं जो और नॉर्मल जो रेन ड्रॉपलेट्स का साइज होता है वो होता है 0.5 to 4 mm। अब हम बात करते हैं रेनी डे क्या होता है और क्रॉप रेनी डे। तो रेनी डे क्या होता है? रेनी डे इज डिफाइंड एज दी 2.5 mm रेनफॉल इन 24 आवर्स, मतलब मोर देन होनी चाहिए 2.5 mm, एंड लेस देन 2.5 mm रेनफॉल इन 24 आवर इट इज नॉट कंक्लूडेड इन रेनी डे। क्योंकि ये अगर 2.5 यानी 2.5 mm से कम अगर रेनफॉल होती है तो ये कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं करती ग्राउंड वाटर में, तो ये इवेपोरेट हो जाती है उतना। तो इसीलिए इसको हम अगर 2.5 mm से कम अगर रेनफॉल हो रही है तो उसको क्रॉप रेनी डे इंक्लूड नहीं करेंगे। इंडिया में जो रेनी डे, क्रॉप रेनी डे की आगे अब बात करेंगे। तो जो इंडिया में जो रेनी डे होते हैं, एवरेज रेनी डे 130 यानी 130 होते हैं, जिसमें से ओनली 75 रेनी डे इज इफेक्टिव होते हैं, बाकी के 55 जो है वो इफेक्टिव नहीं होते। अब बात करते हैं क्रॉप रेनी डे। तो क्रॉप रेनी डे तब बोलते हैं जब मतलब मोर देन 5 mm रेनफॉल हो इन 24 आवर्स में। तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे, थैंक्स टू ऑल।